बहुत ही ज़बरदस्त बारिश हो रही है। देखो एकदम बारिश हो रही है ज़बरदस्त, और बहुत ही तेज़ से बिजली भी कड़क रही है। ये देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही, बहुत ही ज़ोरों से बारिश हो रही, बिजली भी कड़क रही है। ये देखिए, जनजीवन अस्त व्यस्त हो जा रहा है इसमें। सुबह की चहल पहल एकदम थम सी गई है बारिश के चलते। देखिए एकदम बारिश हो रही है, बिजली भी कड़क रही है बहुत ज़ोरों से।